Well, okay, so let's start again. Today, basically, we have to discuss conditional statements known as a switch statement. Conditional statements mein if else hamare paas most popularly, most commonly istemal hota hai. If else is basically used to evaluate a certain condition and based on that condition make a decision ke which block of code we need to execute. In certain situations, most of the time when we do programming, hamare paas conditions aati hain. If condition A is true, then do some operation. If condition B is true, then do some other operations. Okay? And these situations very commonly occur during our coding. Within that, we use if else most commonly. However, there's another statement available in programming languages known as switch statement. Switch usually is used for doing only what we call equal to comparison. See? Switch statement is only used for what we do call equal to comparison. Okay, which is basically known as double equal to. This is where switch differentiates from if else. When we use if else can run relational operators ke through less than equal to, not equal to, wagera ke operations, relations evaluate kar sakte hain. Ki either a variable is less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, not equal to, and equal to, ye sare relations if else allow karta. However, switch is very limited. The limited means it only evaluates what we call equal to comparison. But isko istemal hum usi surat mein karte hain jahan pe mujhe sirf aur sirf equal to ki comparison karni hai, iske alawa kuch nahi karta. Switch statement typically works ke, for example, we create a variable, then we declare a switch statement, we pass it a variable, and then we give it a block of code. Within this block of code, we have something called a case statement. Case, and then we give it a value, colon, and then we write, for example, a statement that needs to be executed. Sorry? Okay. Okay, let me just reduce the font so that it will come in one line. 24. Case 2. And then default. Okay, this is a typical syntax of switch and case statements. Switch ki andar basically hota hai ki simple equal to comparison check karega. Equal to comparison mein wo kya karta hai ki pass it a certain value, koi bhi value aap usko pass kar do, chahe integer dein, byte dein, short dein, character dein. We pass it a certain value, character hai to character aap compare karoge, integer, byte hai, short hai to aap numerical number compare karoge. Similarly, float or decimal hai to aap float or double values compare kar sakte. You can do all that. But it only does a one equal to comparison only. That is how switch and if else are basically major differentiating with each other. Switch ke andar hum sirf equal to comparison karte hain. Equal to ka matlab ye hai, aapne usko ek variable ki value di, integer x is equal to 10, for example. Then उस वेरिएबल को हमने कहा कि स्विच को पास कर दिया. स्विच की बॉडी के अंदर हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ वो वेरिएबल की वैल्यू पास कर दी. जिस वैल्यू को उसने कंपेयर करना है, कंपेयर किसके साथ करना है, उसके लिए भी राइट अ केस स्टेटमेंट. वी प्रेजेंट अ केस, द केस इवैल्यूएट दिस वैल्यू. वन इज बेसिकली द वैल्यू जिसके साथ मुझे उसको कंपेयर करना है. वन हुआ, टू हुआ, या जो भी नंबर आपने कंपेयर करना है, यहां पे वो नंबर आएगा एंड देन वी गिव अ कॉलन. दिस इज अगेन अनदर कॉमन मिस्टेक. अक्सर लोग यहां पे सेमी कॉलन लिख लेते हैं. Do remember, when we write if case, switch and case, case ke saath semicolon nahi, simple colon aata hai, two dots wala. This means that this statement is still continue. Agar aapki x ki value is case ki value ke saath barabar hui, to wo basically condition ko true karega and this body would execute. Then agar value barabar nahi hui, it would go and evaluate the second case. In this case, basically the hamare paas comparison ho raha hai ki x is equal to 1 or not. Yahan pe jo comparison kar raha hai, that is s is equal to 2 or not. Simple, direct, equal to one-on-one comparison. Switch ka bas itna kaam.
अक्सर सिचुएशंस में मुझे सिंपल इक्वल टू की कंपैरिजन करने की जरूरत पड़ती है, तो वहां पे हम इफ एल्स इफ एल्स इफ एल्स इफ एल्स कर सकते हैं, या उसके मुताबिक हम सिंपली स्विच यूज कर सकते हैं। इट समटाइम्स बिकम्स इजीयर टू अंडरस्टैंड स्विच स्टेटमेंट। देन स्विच का एक एडवांटेज ये भी मिल जाता है कि इफ आई हैव वन ब्लॉक आई कैन राइट मल्टीपल स्टेटमेंट्स विद इन अ स्विच विदाउट हैविंग द रिक्वायरमेंट ऑफ गिविंग मी अ ब्लॉक। ब्लॉक बनाए बगैर हम इसमें मल्टीपल स्टेटमेंट्स एक केस के अंदर लिख सकते हैं, तो इट रिड्यूसेस द कॉम्प्लेक्सिटी। सेम चीज को अगर मुझे बनाना है फॉर एग्जांपल इफ एल्स के साथ, इफ आई गो इनटू दिस, इफ आई राइट इंटीजर एक्स इज इक्वल टू 10, आई वुड राइट इफ, इन फैक्ट लेट्स राइट दिस इन नेटबीन्स सो दैट वी अंडरस्टैंड दैट। ओके, सो बेसिकली दिस इज व्हाट वी डू। मैं इसकी कंपैरिजन नेटबीन्स में इफ के साथ भी कर देता हूं, इसी स्टेटमेंट के इक्विवेलेंट नेटबीन्स में हमारे पास क्या होगा। स्विच के अंदर बस इतना सिंपल सा काम आता है, वी राइट अ वेरिएबल केस 1 केस 2 केस 3, देयर कैन बी अनलिमिटेड केसेस एज फार एज आई अंडरस्टैंड, आप अनलिमिटेड केसेस दे सकते हैं 1 2 3 4 5, हर केस के साथ वो इवैल्यूएट करेगा इक्वल टू कंपैरिजन। अगर स्टेटमेंट इक्वल हुई तो वो केस की बॉडी एग्जीक्यूट होगी, और अगर ये केस एक ट्रू हुआ तो इस केस की बॉडी एग्जीक्यूट होगी, अगर दूसरा केस ट्रू हुआ तो वो बॉडी एग्जीक्यूट होगी। इवेंचुअली If no case matches, in this case हमने x की वैल्यू 10 दी है, x is equal to 10, यहाँ पर के x compare करेगा क्या x की वैल्यू 1 के बराबर है, false हुई, x की वैल्यू 2 के बराबर है, false हुई, क्योंकि आगे कोई और केस मौजूद नहीं है, hence यहाँ पर वो क्या करेगा, वो default को execute करेगा। Default means in any case if there is no true case available, in any situation there is no true case available, आप डिफॉल्ट स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करो। इट इज सिमिलर टू एल्स, हालांकि एल्स के अंदर हम इफ लिख सकते हैं और नेस्टेड इफ एल्स इफ एल्स का स्ट्रक्चर बना सकते हैं, यहां पर ऐसा नहीं। डिफॉल्ट मींस अगर कोई भी केस ट्रू नहीं हुआ, सिंपली आप इस डिफॉल्ट की स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करो। यहां तक बात बैठी दिमाग में, सिंपल स्टेटमेंट। अब बिकॉज वी आर यूजिंग स्विच एंड केस, स्विच एंड केस के अंदर थोड़ा सा लूप होल मौजूद है। In other words, there is a small bug inside this statement or in this logic. Bug ye hai, bug kya hai, advantage kya hai, disadvantage kya hai, we consider initially as a bug, which again we can use to our advantage as well, depending on how we go. Bug ye hai, ki for example, maine case ki value kar di 1. Integer x ki value humne kar di 1. In this situation, what happens, that for example, if I enter value 1, और मैं आ गया केस के ऊपर, तो पहला केस ट्रू हुआ, दिस वुड प्रिंट ट्रू केस 1, ट्रू केस 1, ट्रू केस 1, ये तीनों स्टेटमेंट प्रिंट करेगा, उसके बाद वो केस 2 को भी प्रिंट कर देगा, और अगर इसी तरह से केस 3 मौजूद है तो वो केस 3 को भी प्रिंट कर देगा। मैं वही समझाना चाह रहा हूं, एक मिनट, नहीं है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर केस 3 कर दिया, एंड दिस बिकम्स केस 3, in this case it should be evaluating x value equal to 3. For example, in this situation case 1 ki value 1 thi, x ki value bhi 1 thi, case pehla true ho gaya. Ab loophole ya bug ye maujood hai switch and case statement ke andar ki agar usko koi ek case sahi mil gaya, true ho gayi, if any condition of a case becomes true, switch becomes true throughout its entire cases. Switch becomes or considers कि अगर एक केस मेरा true हो गया, इसका मतलब मेरे सारे cases true हो गए। ये bug मौजूद है। अगर आपकी case 1 true हो गया, तो इसकी तीन statements execute करेगा, उसके बाद वो case 2 की statement भी execute कर देगा, 3 की भी execute कर देगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एक bug मौजूद है, इसका feature है, bug कह लें, इश्यू कह लें, प्रॉब्लम कह लें, व्हाटएवर यू वांट, डिफरेंट ऑथर्स, डिफरेंट बुक्स हैव डिफरेंट ओपिनियन ऑन दैट। बेसिकली व्हाट इट मींस इफ वन केस बिकम्स ट्रू, एक केस ट्रू हो गया, उसके बाद तमाम के तमाम केसेस वो ट्रू कंसीडर करेगा और उस तमाम केसेस की स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट कर देगा। अगर एक केस ट्रू होता है, उसके बाद जितने भी आपने केसेस लिखे होंगे, अगर 100 केसेस हैं, Java या स्विच एंड केस उन 100 के 100 स्टेटमेंट्स को ट्रू कंसीडर करेगा, खुशी के मारे कि मुझे एक ट्रू मिल गया, क्या बात हो गई, अब बाकी को एवेल्युएट करने की जरूरत नहीं, तो वो बाकी तमाम को ट्रू कंसीडर कर देगा। इसको टेक्निकली डिफाइन इस तरह से भी किया गया है इन सर्टेन बुक्स,
in my opinion as well. It, switch and case statements basically work with respect to OR operator. With respect to OR operator. OR operator mean that if I write, for example, in this case, if x is equal to 1 and I use OR sign, x is equals to 2 and I use OR sign, s is equals to 3 and I use OR sign, and x is equals to 4 and I use OR sign, and then I give a system.out.println statement. See, what this basically means now is ki agar mere paas x ki value 1 ho tab bhi ye statement chale, 2 ho tab bhi chale, 3 ho tab bhi chale, 4 ho ye bhi chale. This is what we write multiple conditions. X ki value 1 hai to bhi condition true, x ki value 2 hai to bhi condition true, x ki value 3 hai tab bhi condition true, x ki value 4 hai tab bhi condition true. OR operator ka advantage ye milta hai, if or op chale, iska matlab agar x ki value 1 hai tab bhi jao, 2 hai tab bhi jao, 3 jao tab bhi jao. One relation or operator, dusra relation operator, tisra relation operator, inme se koi bhi value aage ye statement execute hoga. Case behaves like that. Technically, it behaves like an OR operator. Case 1 true hua means aapki statements true hogi, to wo sari statements execute karne hain. Halanki wo alag case ke andar maujood hai, phir bhi ye bug ki surat mein wo tamam cases ko execute kar dega. That is the flaw in case, and as well as a feature. Some books mein usko as a feature karke likha gaya ki uski khususiyat mein se hai, apne buraiyan app chhupane ke liye. Kisi books mein unhone kaha nahi, that is a flaw existing from predefined coding values. Usme ye cheez maujood hai. Hence jab kabhi bhi hum switch case ka istemal karte hain, uske sath ek aur word aata hai break ka. Hence hum jab kabhi bhi switch and case ka istemal karte hain, we use another Java's feature known as break statement. Isiliye wherever we go and we read switch and case syntax, we come across a switch and case ke andar you write switch, you write case and you write statements, aur fir break likha jata hai. Fir break bhi sorry likha jata hai. This break ka matlab ye hai ki aapka agar ek case true ho jaye, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करो एग्जीक्यूट करो एग्जीक्यूट करो, ब्रेक पर पहुंचो और एग्जीक्यूशन को फ्लो करके ब्रेक हो जाओ, कोड से बाहर आ जाओ. ब्रेक इज अगेन अ कीवर्ड इन जावा, अ रिजर्व वर्ड इन जावा. जावा रिकॉग्नाइजेस दिस वर्ड एज एन एग्जीक्यूशन ब्रेक पॉइंट. इट ब्रेक्स द फ्लो ऑफ एग्जीक्यूशन, ब्रेक्स द एग्जीक्यूशन फ्लो बाय मीनिंग अगर एक केस ट्रू हुआ तो सारे कोड एग्जीक्यूट कर देगा, ये एग्जीक्यूशन फ्लो हो गया. उसको यहाँ पर रोकने के लिए कि भाई अगर तुम्हारा केस सही हुआ इससे आगे मत जाना, हम ब्रेक लगा देते हैं. तो ब्रेक यहाँ पर जो काम है वो एक्चुअली स्विचिंग केस का हिस्सा नहीं है, ये अलग से डाला गया. ब्रेक और बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल होता है प्रोग्रामिंग में, यहाँ पे ब्रेक स्विचिंग केस का हिस्सा नहीं है, लेकिन क्योंकि स्विचिंग केस में एक छोटा सा फ्लॉ मौजूद है, दैट फ्लॉ स्टेट्स दैट इफ वन केस बिकम्स ट्रू, ऑल केसेस आर कंसीडर्ड ट्रू बाय स्विच स्टेटमेंट. पहला ट्रू हुआ, खुशी के मारे उसने कहा भाई सारे ट्रू हो गए, ठीक, क्योंकि सारे ट्रू हो गए तो सब स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट हो जाती, तो यहाँ पर फिर हमारा मकसद अचीव नहीं होता. उसको फिर अचीव करने के लिए जावा ने कहा ऐसा करो भाई हम ब्रेक यूज करो. क्यों? क्योंकि ब्रेक इज अ स्टेटमेंट इन जावा दैट इज रिटन अलोन. द फंक्शन ऑफ दिस ब्रेक इज इट स्टॉप्स द एग्जीक्यूशन फ्लो एज सून एज द स्टेटमेंट रीचेस टू दैट पॉइंट. वो यहां से ब्रेक करेगा और आपके ब्लॉक के बाहर आ जाएगा, पूरा प्रोग्राम एग्जिट नहीं करता. रिमेंबर, ब्रेक डज नॉट एग्जिट द प्रोग्राम, कॉमन मिसकंसेप्शन. ब्रेक सिर्फ एग्जीक्यूशन फ्लो को स्टॉप करकर ब्लॉक से बाहर आता है. हो सकता है कि स्विच के बाहर और स्टेटमेंट्स लिखी हो, वो एग्जीक्यूट जरूर होंगी स्विच के बाहर, ब्लॉक जहां पे स्विच का खत्म होगा उसके बाद. सो ब्रेक हियर एग्जीक्यूट्स एंड स्टॉप्स द फ्लो बाहर आ जाएगा. अगर मैंने x की वैल्यू 2 रखी, केस 1 फॉल्स हुआ बिकॉज़ केस 1 की वैल्यू 1 है, वो 2 पर आ जाएगा. 2 को एग्जीक्यूट ट्रू हुआ, 2 को एग्जीक्यूट किया, उसकी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट की. वंस दिस गेट्स एग्जीक्यूटेड, ब्रेक पर पहुंचा, यहां से कोड बाहर आ. इसीलिए ब्रेक का इस्तेमाल स्विच एंड केस के साथ कॉमन किया जाता है. अगर यहां पे x की वैल्यू 3 कर देंगे, पहला फॉल्स, दूसरा फॉल्स, तीसरा ट्रू हुआ, इसकी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, ब्रेक से बाहर आ जाएगा.
this is why or how simply switch and case statement work. ये बात समझ में आई? Break का function समझ में आया? ठीक? I believe C++ में भी हमने इसको use already किया हुआ है. Same concept. Break and you understand that break इसका function यहाँ पर उस flow को रोकना है. ठीक है? आ जाते हैं एक और बात पे. For example, मैंने इसको 3 कर दिया, मैंने इसको 2 कर दिया, मैंने इसको 1 कर दिया. मैंने केस इसको 3 कर दिया, इसको 2 कर दिया, इसको 1 कर दिया. क्या ये कोड एग्जीक्यूट होगा? ठीक, how many think this will create an error? क्योंकि मैंने केसेस ऊपर नीचे कर दिए. Nobody, everybody is confident कोड चलेगा. चले perfect. Yes, कोड चलेगा. क्यों चलेगा? क्योंकि ये values हैं. ये सीक्वेंस नहीं बता रहा. This can be any values that you are using to compare. This is not a sequence. 3, 2, 1 sequence नहीं है. तो मिडटर्म में मैं इस तरह से अगर sequence ऊपर नीचे कर दूं, तो इसका मतलब है sequence नहीं है. Java case उठाएगा उसकी जो भी value भी. Case उठाएगा जो भी value भी. Case उठाएगा जो भी value. Hence cases का कोई order नहीं है क्योंकि उसकी कोई sequence नहीं है. वो case है उसकी value है. Case है उसकी value है. उसकी value कोई भी हो सकती है, किसी भी order में हो सकती है. That doesn't matter. All Java would do is it would do a direct equal to comparison between the case variable जो हमने उसकी body में दिया था, इस variable को इस case के साथ वो compare करेगा. Simple as that. नहीं, for example that depends on the user. ये तो अभी value मैंने fix कर दी, ठीक है? इसीलिए हम कह रहे हैं आगे user से मैं input लूँगा. Enter your marks. If your marks are 40, then you get this thing. If your marks are 10, you get this thing. For example, enter your age. If your age is then, you get this thing. If your age is then you get. So depending on user, we certain take an input from a user. Based on that input, we process the information. So यहाँ पे वो चीज़ है. अभी क्योंकि हमने input पे नहीं किया, मैं सिर्फ explanation के लिए एक constant variable use किया हुआ. तो यहाँ पे वो चीज़ आती है in terms of input that we enter a value, we try to find a value and then we do the comparison. कि अगर वो value A है, तो उसके क्या होना चाहिए? Value B है, तो क्या होना चाहिए? Value C है, तो क्या होना चाहिए? Yes brother. Yes, मैं if else के अंदर भी break इस्तेमाल कर सकता हूँ. ठीक है, यहाँ पे आ गया and I can use break as well here. For example, if का block start किया, यहाँ पर आया end में गए and यहाँ पे भी मैंने break लिखा और block close किया. This is also valid. The only thing to remember with break statement though is क्योंकि break stops the execution flow. तो अगर मैंने break के बाद कोई statement लिखी system dot out dot println, ठीक है, और इसको हमने लिख दिया for example after break, now what will happen? Now error आए. अब जाना कहेगा यार यहां पर error है. क्यों error है? क्योंकि जब statement break तक पहुंची यहां से बाहर आके ब्लॉक से बाहर आएगा. ये स्टेटमेंट कभी एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाएगा. आइदर ट्रू या फॉल्स जाएगा नहीं, क्योंकि जब ब्रेक पहुंचा, ब्रेक ब्लॉक से बाहर जाएगा. ऑलवेज ब्रेक उसको ब्लॉक से बाहर लेके चला जाएगा. हेंस द रूल फॉर ब्रेक इज दैट ब्रेक हैज टू बी द लास्ट स्टेटमेंट इन योर ब्लॉक. ब्रेक हैज टू बी द लास्ट स्टेटमेंट इन योर ब्लॉक. आपका जो ब्लॉक बनाया हुआ है, दीज ब्रैकेट्स इंडिकेट योर ब्लॉक ऑफ कोड. इस ब्लॉक ऑफ कोड के अंदर आपकी लास्ट स्टेटमेंट होनी चाहिए, क्योंकि ब्रेक के बाद जो स्टेटमेंट होगी उस पे जावा एरर थ्रो करेगा. अनरीचेबल स्टेटमेंट, अनरीचेबल स्टेटमेंट का एक एरर थ्रो करेगा दैट दिस स्टेटमेंट इवन दो वैलिड है, लेकिन लीगली पॉसिबल नहीं है. क्यों? क्योंकि ब्रेक आ गया बीच में, इसके बाद मैं बाहर नहीं जा सकता. Same goes with the switch statement as well. यहाँ पे भी अगर मैंने break के बाद कोई statement लिखी, Java एतराज कर देगा. क्यों? क्योंकि इस break के बाद Java उठा नहीं सकता. तो इसको हमें हमेशा आखिरी statement की सूरत में लिखना है कि इस statement के बाद code बाहर आ जाए. ठीक, that is the only rule. तो इसीलिए हम if else के अंदर भी इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल depending on conditions. वहाँ पे भी break लिखी जाती है, but as a last statement की सूरत में. ठीक, अब इसमें एक और बात feature पर आते हैं, इसकी final talk पे. That for example मैंने default उठाया, control X किया and मैंने default को उठा के यहाँ पे फेंक दिया. Now what will be the output of the program? ठीक, same ही आएगा again. Yes, same इसीलिए आएगा क्योंकि again there is no sequence in switch case default. तो
आप डिफॉल्ट को भी पहले लिख सकते हो. फॉर एग्जाम्पल इसको मैंने वेरिएबल कर दिया 22, इसको मैंने डिफॉल्ट को भी 22 कर दिया. x वेरिएबल x वैल्यू पहले 3 से कंपेयर करेगा, डिफॉल्ट को पहले नहीं पढ़ेगा, क्योंकि डिफॉल्ट को स्विच उसी सूरत में एग्जीक्यूट करेगा जब आपका ब्लॉक के अंदर केसेस तमाम के तमाम फॉल्स हो जाए. कोई भी केस ट्रू ना होगा उस सूरत में जावा आपके डिफॉल्ट को एग्जीक्यूट करेगा. तो ऑर्डर डजंट रियली मैटर इन स्विच एंड केस स्टेटमेंट्स. यू कैन प्लेस डिफॉल्ट स्टेटमेंट एट द टॉप डिपेंडिंग ऑन व्हाट यू वांट टू डू. Then case. If no case is true, automatically switch default to ढूंढेगा और default को execute करेगा. Hence default can come at the top as well. But again keeping in mind, अगर default तो वो भी is type of a case without any value. Default भी is a type of a case. लफ्ज का नाम तब्दील कर दिया, value हटा दी, इसीलिए उन्होंने case लफ्ज use नहीं किया, उन्होंने default लफ्ज use किया. लेकिन ये भी case की तरह से ही behave करता है. क्योंकि केस की तरह से बिहेव करता है, तो अगर डिफॉल्ट आपका ट्रू हो गया तो व्हाट इट वुड डू, इट वुड एग्जीक्यूट ऑल दिस स्टेटमेंट्स अप टिल दिस पॉइंट एज वेल. वो डिफॉल्ट की स्टेटमेंट भी ट्रू करेगा, क्योंकि डिफॉल्ट ट्रू हो गया तो अगेन भाई को फिर खुशी का जोश चढ़ेगा, उसने इस केस को इवैल्यूएट ही नहीं करेगा, वो सिस्टम ये तीनों भी एग्जीक्यूट कर देगा. हेंस ये तीनों एग्जीक्यूट हो जाएगा. तो अगर आप डिफॉल्ट भी ऊपर लिख रहे हो तो यू हैव टू रिमेंबर दैट यू नीड टू पुट ब्रेक in the default as well. You need to put default mein break bhi dalna padega. MCQ ke hisab se I can remove this line and I can for example remove these two lines as well, just to simplify the code. And I can ask you what would be the output of this code. Error, no error, no output. Default print karega, default and 1 print karega, default 1, 2 and 3 print karega, default and 1 print karega. क्यों? क्योंकि डिफॉल्ट प्रिंट किया, फिर केस ये ऑटोमेटिकली ट्रू हो गया, इसका ये स्टेटमेंट प्रिंट करेगा, टू पर आएगा, सॉरी टू पर आने से पहले ब्रेक मिल गया, क्योंकि यहां ब्रेक मिला यहां से बाहर आ जाएगा. तो इन एमसीक्यूज इन मिड टर्म वी कैन जस्ट स्विच दिस स्टेटमेंट्स लाइक दैट. ठीक, दोबारा से सुनो. फॉर एग्जांपल आई राइट दिस कोड इन एमसीक्यू, आई कैन आस्क यू और इन जनरल टीम व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ दिस कोड. इन माय अंडरस्टैंडिंग डिफॉल्ट, अगर कोई भी केस, क्योंकि यहां पे मैंने वैल्यू 22 कर दिया, because this is 22 now this case pehle evaluate hoga, case 3 value compare ki condition false hui, fir ye case compare karega, yahan pe 2 hai, x ki value 22 hai, again condition false hui, yahan 22 hai, ye value 1 hai, again condition false hui, because all three cases are false. Kyunki all three cases are false, now basically what it would do is it would go to default. Default usi surat mein execute hoga jab koi bhi aapki statement true nahi hui. जब इसको एग्जीक्यूट करेगा तो इसको एग्जीक्यूट इसी तरह से करेगा जैसे वो केस को करता है. डिफॉल्ट आल्सो बिहेव्स लाइक अ केस, हेंस इफ डिफॉल्ट इज ट्रू ऑल अदर केसेस आल्सो बिकम ट्रू. इसीलिए अगर डिफॉल्ट को आपने ऊपर लिखा हुआ है, उमूमन डिफॉल्ट को नीचे लिखते हैं, इसीलिए ब्रेक नहीं लगाया जाता. उमूमन इन मोस्ट ऑफ द बुक्स यू वुड फाइंड द डिफॉल्ट हैज बीन रिटन एज द लास्ट केस, पर उसके बाद कुछ होता ही नहीं है तो उसके में ब्रेक नहीं लगाया जाता. लेकिन अगर मैं डिफॉल्ट को ऊपर रख रहा हूं तो मुझे ये चीज याद रखनी है कि डिफॉल्ट भी केस की तरह से ही बिहेव करता है. अगर डिफॉल्ट भी ट्रू हुआ उसके नीचे वाले केसेस को भी वो ट्रू कर देगा, क्योंकि नीचे वाले ट्रू हो जाएंगे तो मुझे डिफॉल्ट को भी ब्रेक लगाना पड़ेगा ताकि यहां पर रुककर कोड बाहर आ जाए. अगर आप ब्रेक नहीं लगा रहे हो तो डिफॉल्ट को ट्रू किया, इस केस को भी वो ट्रू करेगा, इसकी स्टेटमेंट को भी एग्जीक्यूट करेगा, फिर उसको ब्रेक मिला, क्योंकि अब उसको यहां पर ब्रेक मिला तो वो यहां से एग्जिट होगा. उस नतीजे में वो ये वाला डिफॉल्ट प्रिंट कर चुका होगा, ये वाली वैल्यूज प्रिंट कर चुका होगा, हेंस डिफॉल्ट भी प्रिंट हो गया, इस वाले केस की वैल्यू भी प्रिंट हो गई, और फिर ब्रेक करके बाहर आएगा. तो आपके पास आंसर में दो वैल्यूज आ जाएंगी जबकि हमें सिर्फ एक वैल्यू चाहिए. दिस इज वेयर इट समटाइम्स क्रिएट कंफ्यूजन, दैट इज व्हाई वी नीड टू इंक्लूड break here if it is going to be the first statement. Yes, bro. For example, like I said, sequence doesn't really matter, brother. You can write default anywhere. इस point के बाद, जहाँ पे case true मिला, उसके बाद वाले cases. अगर कोई चीज नहीं मिली, तो default और
डिफॉल्ट बाद वाले केसेस ऊपर नहीं जाएगा. सो फॉर एग्जांपल इफ आई रिमूव दिस ब्रेक, मैंने इसको कमेंट कर दिया, मैंने इस ब्रेक को भी कमेंट कर दिया, ठीक. इन दोनों को हमने कमेंट्स कर दिए. कमेंट मीन इन जावा डबल बैकस्लैश इज कंसीडर्ड एज अ सिंगल लाइन कमेंट. आई होप यू ऑलरेडी नो दैट. हमने कमेंट कर दिया, नाउ जावा विल नॉट रीड दिस लाइन, ठीक है. मैंने केस 22 किया, पहले इस केस को इवैल्यूएट किया, फिर इस केस को इवैल्यूएट किया, फिर इस केस को. Even though default बीच में लिखा है, hopefully that should not create any problem. आप कहीं भी लिख सकते हो. Once every case becomes false, वो default पर आ जाएगा. इस default को execute किया, ये true हुआ. इसके बाद जितने cases होंगे वो true होंगे. पहले के पास नहीं जाएगा. Same goes for the cases as well. Yes. एक मिनट. देखो, Java is a compiler based. ठीक, it is not an interpreter based. Interpreter based languages are languages that are read and executed line by line, line by line, line by line. Java is not an interpreter based. उसके कोड को आप sequence आगे पीछे change कर सकते हो. C++ में हम go to statement शायद use की हुई करते थे, जिसमें हम code of block के statements को आगे पीछे switch करते थे. Java में obviously क्योंकि हम object बना रहे हैं, मैं एक object पहले बनाऊँ, बाद में बनाऊँ, इधर से बनाऊँ, वहाँ से data उठा के हम compile करते हैं. तो सीक्वेंस में नहीं चलता कि जो पहला होगा वही पहला, जो दूसरा वो दूसरा, हम स्विच कर सकते हैं. इसका एग्जांपल यहां पे मिलता है. केस 1, केस 2, केस 3, केस 4, फिर सारे केसेस फॉल्स हुए, अब वो डिफॉल्ट ढूंढेगा. जहां भी डिफॉल्ट रखोगे ऑटोमेटिकली उस डिफॉल्ट पे जाएगा, उसको ट्रू करेगा, उसके बाद वाली स्टेटमेंट्स को भी ट्रू कर देगा. अगर डिफॉल्ट ट्रू होता है उससे पहले कब नहीं जाएगा, सिर्फ इतना है कि उससे पहले अब नहीं जाएगा. ये डिफॉल्ट ट्रू हुआ, उसके बाद स्टेटमेंट्स हमारे ट्रू होने लग जाएंगे. यस ब्रो, अगेन ब्रेक का फायदा वो इफ या else स्विच के साथ नहीं है. ब्रेक का काम ये है कि वो कोड की एग्जीक्यूशन को स्टॉप करता है. जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है. देखो, हो सकता है मेरा आई एम क्रिएटिंग अ गेम, ओके, हो सकता है आई एम वर्किंग ऑन अ गेम एंड दैट गेम रिक्वायर्स मी दैट वो कंटीन्यूअसली चलती रहे. जब तक कि कोई कंडीशन ट्रू नहीं होती तब गेम को स्टॉप करो. फॉर एग्जांपल I'm sure सबने वो खेली होगी सबवे सर्फर, ठीक है. It's a game that is an infinite loop. It's a game that is supposed to run in an infinite loop. वो continuously चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है. Until certain conditions are met कि आप किसी obstacle से strike करके गिर नहीं जाओ. ठीक, अगर आपने obstacle से strike किया तो आपका infinite loop break हो जाना चाहिए. ठीक है, the code works in a way that my train is continuously an infinite surface. वो सरफेस चलती रहती है. सिमिलरली देयर आर न्यूमरस अदर गेम्स, आई थिंक टेंपल रन हो गया या मारियो रन हो गया, देयर आर लॉट्स ऑफ गेम्स, दे इनफाइनाइटली कंटीन्यूअसली रन. उसमें इंटरफेस कम नहीं होता, खत्म नहीं होता, वो चलता रहता चलता रहता चलता रहता, एज लॉन्ग एज यू कैन प्ले दैट गेम. इसका मतलब उन्होंने जो लूप लगाया हुआ है वो इनफाइनाइट है, वो चलता रह रहा चलता रह रहा चलता रह रहा, जब तक के यू डू नॉट कलाइड विद अ ऑब्स्टिकल. आप किसी चीज के साथ टकराते नहीं. जब आप मैं टकराऊं तो वहां पे लेवल मेरा एंड हो जाए, फौरन पीछे से एनिमी या बंदा आके मुझे पकड़ ले. अब वो टकराने के बाद उस लूप को मैं एग्जिट कैसे करूं, क्योंकि मैंने लूप इनफिनाइट चलाया हुआ है. इनफिनाइट मींस कंडीशन इज ऑलवेज ट्रू, कंडीशन इज ऑलवेज ट्रू, लूप चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा. अब मुझे बॉडी के अंदर रखना है कि जब किसी ऑब्जेक्ट से मैं टकराऊं वहां पे कोड मेरा लूप एग्जिट हो जाए. अब ट्रेन वहीं पर रुक जाए, ब्रेक लगा के हम करते हैं. इफ ऑब्जेक्ट कलाइड्स ब्रेक करो, दूसरे इंस्ट्रक्शन में पीछे से एनिमी आता है आपको पकड़ लेता है, इंटरफेस पकड़ लेता है. तो देयर आर न्यूमरस सिचुएशंस जहां पे हमें ब्रेक इफ के अंदर सिर्फ ब्रेक लगाना पड़ता है कोड की एग्जीक्यूशन को स्टॉप करने के लिए. समझ आई? चलिए, लेट्स डू दैट इन नेटबीन्स नाउ. ओके, सो वी गो बैक टू नेटबीन्स अगेन. सेम प्रोसेस फॉर एवरी सिंगल एप्लीकेशन दैट वी डिड प्रीवियसली. वी गो इन द फाइल, वी क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट. ओके, इनिशियली वी जस्ट स्पेसिफाई दैट आई वांट द जावा application, click on next and give it a name. For example, in this case I would give it a hangman application. Okay, let's just create a small game, let's see how we can go for that. I click on finish and it would create a project for you. The project means aapki drive ki is location pe jaake usne folder bana diya honge. ठीक है, जो डिफॉल्ट उसके डॉक्यूमेंट्स की प्रोजेक्ट की वैल्यूज होगी वहां पे. इफ यू गो बैक इनटू दिस, क्लिक नेक्स्ट, जो नाम दिया होगा प्रोजेक्ट लोकेशन यहां पे दी हुई है.
इन यूजर्स योर फोल्डर डॉक्यूमेंट्स NetBeans के अंदर इस प्रोजेक्ट के अंदर उसने एक फोल्डर बना दिया होगा जो नाम आपने यहाँ पे दिया हुआ होगा. If you go into your explorer, you can see that project folder name. If you want to change it, you can go into browse and you want to save your project somewhere else, you can do that as well. You want to copy your project from one disk to another, you have to go into that drive, copy that project folder, paste it on another and come into NetBeans, open that project and you should have that going ready for you. Once you create that folder, remember इसमें दो चीजें बनती हैं. ये project का architecture आ गया. इसमें एक folder होगा hangman करके. That the same project name जो आपने दिया था उसी नाम से उसने एक project name folder बनाया. उसके अंदर hangman.java करके उसने एक class बना दी. ठीक. आज फिलहाल मैंने इस class को touch नहीं करता मैं. ठीक है. फिलहाल मैं इसको touch नहीं कर रहा. अगर मैं चाहूँ तो ये जो code मैंने लिखा था वो public static void main के अंदर यहाँ पे हम लिख सकते हैं. अभी तक जो हमने कोड लिखा था वो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के अंदर हम यहाँ पे वो कोड लिख सकते हैं. फिलहाल क्योंकि मैं जीयूआई बेस्ड गेम बना रहा हूँ सो आई वुड डू व्हाट आई वुड कम इनटू दिस फोल्डर हियर. ठीक. ये अगेन क्वेश्चन कल भी मुझसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पूछा था कि हाउ डू वी गो इनटू जीयूआई. यू गो इनटू दिस फोल्डर नेम, राइट क्लिक एंड गो इनटू न्यू, क्रिएट अ जे फ्रेम. दिस इज व्हाट यू नीड टू डू. सिंपली प्रोजेक्ट बनाया. जब आप प्रोजेक्ट बनाओगे तो रिमेंबर जावा एक फाइल बना देगा hangman.java करके. इस फाइल के अंदर फिलहाल कुछ भी नहीं है सिवाय आपके पैकेज नेम कि आपने hangman पैकेज में काम कर रहे हो. पब्लिक क्लास hangman उसी नाम से वो क्लास बना देगा .java करके. जो हम नोटपैड में मैन्युअली कर रहे थे ये बाजान खुद ही करके दे रहे हैं. फिर उसको पता है कि हर क्लास के अंदर एटलीस्ट एक पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन होना लाजमी है. तो उसने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन हमारे लिए वो भी लिख कर दे दिया. तो ये हमारी पहली डिफॉल्ट क्लास बना दी. ठीक. फिलहाल हमने इस क्लास के साथ कुछ नहीं करना. आगे चल के मैं इसको कनेक्ट कराऊंगा दूसरी क्लास के साथ. मैं क्या कर रहा हूं अभी, हम आ जाएंगे इस फोल्डर के अंदर. राइट क्लिक किया, सॉरी फोल्डर पे गए, राइट क्लिक किया, न्यू में गए, जे फ्रेम फॉर्म पे क्लिक किया. वंस यू क्लिक ऑन जे फ्रेम फॉर्म इट विल आस्क यू द क्लास नेम. अब आप एक नई क्लास बनाने जा रहे हो दैट वुड बिहेव एज अ जीयूआई फॉर्म. ओके, जीयूआई फ्रेम, सॉरी अगेन जीयूआई फ्रेम. फ्रेम का मतलब ये, फ्रेम इज अ कंटेनर इन जावा दैट इज यूज्ड टू कंटेन डिफरेंट जीयूआई कंपोनेंट्स. इट्स लाइक अ बॉक्स, लाइक अ कंटेनर, लाइक अ ट्रे, लाइक अ टेबल, जहां पे आपने मुख्तलिफ कंपोनेंट्स को सजाकर एक यूजर इंटरफेस बनाना है. एवरी जीयूआई एप्लीकेशन रिक्वायर्स यू टू क्रिएट अ कंटेनर initially and then you can place components on that. If you go into Android development, सबसे पहले आपको container बनाना होगा, उस container के ऊपर आप components रखोगे. You go into .NET, GUI programming for Windows, same concept, you need to create a container, you place components on that container. You need to go into iOS programming, उसमें भी आप जाओगे GUI के अंदर पहले container. नाम मुख्तलिफ हो सकते हैं, concept वही है कि पहले container बनाएंगे. Mostly frame, form ये लफ्ज use किया जाता है. So we create a frame here. Give it a name, for example my hangman GUI, any name you can give. Maine kya likh diya? Acha ya Allah, maine kaha kuch aur hi ho gaya. Theek, I give. Okay. So what we do is, हमने hangman GUI, मैंने अपनी फ्रेम का नाम दे दिया. क्लिक ऑन फिनिश. What this will do is, it will go into this NetBeans, create a new class. अब उसने एक और क्लास बना दी hangman GUI करके, बाद जावा लगा दिया. अब हमने दो क्लासें बनाई. This is the GUI typically container that is available. ये पूरी फ्रेम हमें उसने बना के दे दी. Then at the right side we have the palette available. These are the components जो कि आप मुझे उठा के हमारे कंटेनर के ऊपर हमने सजाने हैं, जो यूजर इंटरफेस मेरा क्रिएट कर देगा. इन दिस स्टेप वी कैन क्रिएट एनी यूजर इंटरफेस दैट यू वांट. ओके, सो आई स्टार्ट विथ लेबल. मैंने लेबल पे गया. अगेन नाउ रिमेंबर, यहां पे मुझे कंपोनेंट नजर आ रहे हैं. इंटरनली ईच वन ऑफ देम इज अ क्लास. इंटरनली देयर इज अ लेबल क्लास, टेक्स्ट क्लास, बटन क्लास, ये सारी इंटरनली सेपरेट क्लासेस बनी हुई. ठीक. ईच क्लास क्रिएट्स इट्स कॉरेस्पॉन्डिंग जीयूआई कंपोनेंट. Each class creates its relevant component within our interface. So what we do is, we create a label, drag and drop onto the interface. जब हम drag and drop कर रहे हैं, बजाय हम सिर्फ drag and drop कर रहे हैं,
बैकएंड पे NetBeans ने ऑटोमेटिकली लेबल का एक ऑब्जेक्ट बना दिया, उसके कुछ मेथड्स को कॉल करके उसकी लोकेशन यहाँ पे सेट कर दी। आई राइट क्लिक ऑन दिस कंपोनेंट, गो इन टू एडिट टेक्स्ट और मैंने यहाँ पे नाम दे दिया हैंगमैन। ओके, ये नेम मेरे पास इसका है। फिर मैंने कहा मुझे इसकी साइज थोड़ी सी बड़ी करनी है, आई कैन इंक्रीज द साइज। मुझे इसकी प्रॉपर्टीज चेंज करनी है, आई कैन कम इन टू द प्रॉपर्टीज पैनल एट द बॉटम। मैंने बैकग्राउंड हो गया, डिस्प्ले हो गया, फॉन्ट हो गया, तो मैं फॉन्ट पर आ गया। और फॉन्ट के आगे यू कैन सी दीज थ्री डॉट्स, दीज थ्री डॉट्स इंडिकेट कि इफ यू क्लिक ऑन देयर एक विंडो ओपन हो जाएगी एंड फ्रॉम देयर यू कैन चेंज द साइज ऑफ दिस ऑब्जेक्ट, साइज फॉन्ट वगैरह जो भी आप रखना चाह रहे हैं। आई क्लिक ऑन दैट एंड नाउ आई हैव अ डिफरेंट कंपोनेंट अवेलेबल। हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट क्या रखनी है, राइट लेफ्ट ट्रेलिंग या सेंटर पे फॉर एग्जाम्पल। इसी तरह से इसके ऊपर आइकॉन अगर आपको कुछ दिखाना है तो यू कैन चूज दैट आइकॉन। एंड लेबल हैंगमैन आ गया हमारे पास। टूल टिप, अगर इसके ऊपर जब टूल टिप और माउस कर्सर मूव हो तो टूल टिप कौन सी नजर आनी चाहिए, यू कैन गिव दैट। सिमिलरली देयर आर लॉट्स ऑफ डिफरेंट ऑप्शंस, ईच ऑफ दीज ऑप्शंस दैट यू सी हियर आर इन फैक्ट मेथड्स। ईच ऑफ दीज ऑप्शंस दैट यू सी, जब मैंने फॉन्ट चेंज किया, मैंने यहां से चेंज किया, इंटरनली जावा ने लेबल डॉट मेथड कॉल किया, उसको फॉन्ट बोल्ड साइज के पैरामीटर्स पास किए और उसने उसकी वैल्यू चेंज कर दी। हमने यहां से इंटरफेस के थ्रू किया, बैकएंड पे जावा ने उसका मेथड कॉल किया है उस ऑब्जेक्ट से रिलेवेंट, उस मेथड को एग्जीक्यूट किया, उसको वही पैरामीटर्स दिए जो मैंने यहां पर पैरामीटर्स दिए, सिर्फ इतना, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली कर रहा है, हम यहां पे विजुअली कर रहे हैं, इट बिकम्स इजी फॉर अस। इसीलिए सॉफ्टवेयर जीयूआई बनाना बहुत आसान है। फिर आ जाते हैं आगे कंपोनेंट के ऊपर। मुझे यहाँ पे क्या चाहिए होगा, टेक्स्ट फील्ड। ओके, सो आई क्लिक एंड ड्रैग अ टेक्स्ट फील्ड, आई क्रिएट अ लेबल फॉर दिस टेक्स्ट फील्ड, फॉर एग्जांपल डबल क्लिक एंड इस पे क्या आ जाएगा, एंटर एंटर कर देते हैं फॉर एग्जांपल राइट नाउ। ठीक, टेक्स्ट फील्ड आ गई, इस टेक्स्ट फील्ड को हमने बड़ा कर दिया। नाउ मैंने इसकी साइज चेंज की, बैकएंड पे इसके पीछे भी मेथड एग्जीक्यूट हुआ, मेथड हमारे पास कॉल हो गया। मैंने इसके ऊपर राइट क्लिक किया, द फर्स्ट थिंग वी नीड टू डू इज एडिट टेक्स्ट। मैं चाह रहा हूं कि जब ये स्टार्ट हो तो इस पे कोई टेक्स्ट लिखा हुआ ना, मैंने टेक्स्ट रिमूव कर दिया। सेकंड थिंग वी डू इज राइट क्लिक, चेंज वेरिएबल नेम, दिस इज अगेन एसेंशियल। वेरिएबल नेम मींस आपने इस टेक्स्ट फील्ड का नाम क्या रखना है, नाम रखोगे तो आगे कोडिंग में आप उसको पहचान सकोगे कि मैं किस टेक्स्ट फील्ड के बारे में बात कर रहा हूं। वेरिएबल नेम्स के ऊपर हमने प्रीवियसली भी बहुत डिस्कशन की हुई है। सो व्हाट वी डू इज, मैंने इसको नाम दे दिया फॉर एग्जांपल टेक्स्ट, टेक्स्ट डेटा कर देते हैं फॉर नाउ। ओके, फिर मैंने यहां पर बटन बना दिया। ओके, राइट क्लिक एडिट टेक्स्ट, बटन के ऊपर भी क्या आना चाहिए, मैंने फॉर एग्जाम्पल कह दिया चेक। बटन के ऊपर आ गया टेक्स्ट, फिर राइट क्लिक किया, बटन का नाम क्या होना चाहिए, अगेन बिकॉज मैंने इस बटन के पीछे कोडिंग करनी है तो आई हैव टू नो कि मेरे कौन से कंपोनेंट का नाम क्या है, तो मैंने चेंज वेरिएबल में गए, बाय डिफॉल्ट जे बटन वन किया था, मैंने btn फॉर बटन कर दिया एंड मैंने इसका नाम दे दिया चेक। ठीक है, तो बटन चेक हमने नाम दे दिया, इसका नाम हमने दे दिया था टेक्स्ट फील्ड चेक। नाउ मुझे आउटपुट दिखाना है। ओके, सो आउटपुट के लिए मैं एक और लेबल बना सकता हूं, मैं टेक्स्ट फील्ड बना सकता हूं, टेक्स्ट एरिया बना सकता हूं, जहां कहीं आपको आउटपुट दिखाना है। फॉर आवर विजुअल सेक व्हाट आई विल डू, आई विल क्रिएट अ टेक्स्ट एरिया, टेक्स्ट फील्ड या लेबल बना लेते हैं। चलो टेक्स्ट फील्ड फिलहाल बनाते हैं, सो एटलीस्ट वी कैन सी व्हाट वी आर वर्किंग विद। ओके, सो आई क्रिएट अ टेक्स्ट फील्ड हियर। ओके, एंड इस टेक्स्ट फील्ड के ऊपर मैंने राइट क्लिक किया, अगेन एडिट टेक्स्ट, फिलहाल मैंने इसे नाम दे दिया आंसर, राइट क्लिक किया, चेंज वेरिएबल नेम में गए, अगेन टेक्स्ट टीएक्सटी एएनएसडब्ल्यूईआर आंसर, क्लिक ओके। सो कंपोनेंट्स ड्रैग एंड ड्रॉप किए, इंटरफेस बन गया। राइट क्लिक करके वेरिएबल का नेम दिया ताकि मैं इस वेरिएबल्स को पहचान सकूं। नेम कैन बी एनीथिंग दैट यू कैन रिफर टू। ओके, नेम कैन बी एनीथिंग दैट यू कैन रिफर टू। अब आपको कोई भी सॉफ्टवेयर बनाना है, यू जस्ट सिंपली डू दीज बेसिक स्टेप्स। Then we come into the real thing. अब आते हैं सेकंड फेज में। सेकंड फेज ये कि इस सॉफ्टवेयर की प्रोग्रामिंग करूं कि जब इसके बटन पे मैं क्लिक करूं तो सर्टेन ऑपरेशंस आर परफॉर्म। सो आई गो इनटू द बटन,
right click on that button and we go into events. What are events? Whenever user interacts with your software, an event is triggered. जब कभी भी कोई भी यूजर आपके सॉफ्टवेयर के साथ इंटरेक्ट करेगा, इवेंट ट्रिगर होगा. विंडोज की जबान में, जावा की जबान में एक इवेंट जनरेट होगा. इवेंट कैसे होगा? प्राइमरीली दो तरीके हैं, कीबोर्ड एंड माउस. प्राइमरीली कीबोर्ड एंड माउस, दीज आर टू मैकेनिज्म्स बाय व्हिच इवेंट्स आर ट्रिगर्ड. मैंने कहा प्राइमरीली, सेकेंडरी हमारे पास टच भी आ जाता है, माउस के स्पीकर माइक के थ्रू भी आ सकता है, सेंसर्स के थ्रू भी आ सकता है, कैमरा के थ्रू भी आ सकता है, डिपेंडिंग ऑन व्हाट यू वांट टू डू. प्राइमरीली कीबोर्ड एंड माउस. सो इफ यू राइट क्लिक ऑन द इवेंट्स हियर, बेसिकली वी स्पेसिफाई कि जब यूजर कोई ना कोई इंटरेक्शन करे तो कौन सा इवेंट ट्रिगर हो. इन माय केस आई स्पेसिफाई माउस कि जब यूजर इसके ऊपर क्लिक करे तो कौन सा इवेंट जनरेट होगा. तो हम इवेंट राइट क्लिक किया बटन के ऊपर, इवेंट्स में आया, माउस में आया, माउस क्लिक पे चलेगा. देन व्हाट इट वुड डू इज it would automatically open the code for me. Now it says button check, mouse click, AWT event, mouse event. This is the method that now gets executed every time automatically when you click on a button. अब जब कभी भी user button के ऊपर click करेगा, ये method automatically execute हो जाएगा. आपको और कुछ नहीं करना. Button बना दिया, उसके ऊपर events में गए, for example mouse click event उठाया. अब ये होगा कि जब कभी भी यूजर उसके बटन पे क्लिक करेगा, ये वाला मेथड जो है वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा. नाउ एवरी एप्लीकेशन दैट यू डेवलप यू हैव टू डू द कोडिंग बिहाइंड दैट बटन. अब इस बटन के पीछे की कोडिंग आपने करनी है. तो जैसे लास्ट टाइम मैंने किया था, लास्ट टाइम हमने ये किया था कि मुझे सबसे पहले इस टेक्स्ट फील्ड से डेटा रीड कराना है. सबसे पहले हमें इस टेक्स्ट फील्ड से डेटा रीड कराना है, उस डेटा को प्रोसेस करना है और आउटपुट जनरेट कराना. इन माय केस आई वुड कम इनटू दिस बटन, आई वुड से स्ट्रिंग एस वन इज इक्वल टू, अब टेक्स्ट फील्ड का नाम क्या था, ठीक, तो हमने लिखा टेक्स्ट डेटा डॉट लगाया. एज सून एज वी यूज द डॉट ऑपरेटर, इस टेक्स्ट फील्ड से रेलेवेंट जितने मेथड्स हैं उसकी लिस्ट पॉपअप होकर आ जाती है कि इस टेक्स्ट फील्ड के अंदर ये वो मेथड्स हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हो. अब हमने कोई मेथड नहीं बनाया, हमने यहां पे कोई मेथड नहीं बनाया. ऑल दीज मेथड्स हैव ऑलरेडी बीन क्रिएटेड फॉर अस, हमें सिर्फ इस्तेमाल करना है. पहले क्लास बनाई ये टेक्स्ट फील्ड की, वो भी भाई जानों ने बनाकर रख दी, हमने इस्तेमाल करनी है. ऑब्जेक्ट बनाना है, ठीक कहा से कहा, क्लास बनानी है, भाई जान ने बनाकर रख दी. ऑब्जेक्ट बनाना है, हमने ड्रैग एंड ड्रॉप किया, वो भी भाई जान ने खुद ही बना दिया. सिर्फ मेथड का इस्तेमाल भाई ने कहा इतना तो खुद से कर लो, ठीक. अब हमारा काम यह है टू नो द मेथड्स. व्हेन वी डेवलप अ वर्क विथ जीयूआई और एनी एप्लीकेशन, द नाउ द ट्रिक लाइज नोइंग कि किस क्लास के कौन कौन से मेथड्स हैं जिनका इस्तेमाल करके हमने वो काम लेना, ठीक. तो यहां पे मैंने कल जैसे कहा मुझे टेक्स्ट रीड कराना, आई वुड यूज गेट टेक्स्ट मेथड. गेट टेक्स्ट मेथड यूज किया, सेमीकोलन लगा दी. व्हाट दिस विल डू, रीड द टेक्स्ट जो आपने टेक्स्ट फील्ड में लिखा, वो टेक्स्ट फील्ड में डेटा आपके स्ट्रिंग में पास करा दी. अब आपकी मर्जी, आपने इस स्ट्रिंग को किस तरह से प्रोसेस करना चाह रहे हो. सो लेट्स कॉपी पेस्ट द स्विच एंड केस स्टेटमेंट पहले जस्ट टू टेस्ट द वर्क. तो मैं यहां पर आ जाऊंगा, पहले कह दूंगा इंटीजर एक्स इज इक्वल टू एस वन सॉरी आई एन टी ई जी आर इंटीजर डॉट पास INT, और उसने S1 खुद ही लिख दिया. भाई ने कहा आप लोगों को नहीं पता, मैं खुद ही बता देता हूं, क्योंकि ये वो वेरिएबल है जो अभी आपने यूज किया हुआ है, उसने ऑटोमेटिकली वो वेरिएबल खुद ही लिख दिया. सो कल जो हमने स्टेप किया था, नाउ अज्यूमिंग आई एम एंटरिंग सम वैल्यू नंबर फॉर्म में, मैं नंबर फॉर्म में कोई वैल्यू एंटर कर रहा हूं टेक्स्ट फील्ड में, प्रेस करूंगा चेक, वो स्विच इन केस के थ्रू प्रोसेस करके मुझे आउटपुट देना चाहिए. सो व्हाट आई डू इज मैंने उसको पहले इंटीजर में कन्वर्ट किया. आई यूज SWITCH स्विच, स्विच का स्विच, और वैल्यू एक्स पास कर दी. इसका ब्लॉक स्टार्ट किया, ब्लॉक एंड किया. देन इन दिस केस आई वुड राइट केस, फॉर एग्जांपल वन कॉलम, ओके. अब यहां पे मैं सिस्टम डॉट डॉट प्रिंटलन यूज करूं, हम कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं जीयूआई प्रोग्रामिंग कर रहा हूं तो मुझे आउटपुट भी जीयूआई पे ही चाहिए. तो मुझे आउटपुट फेंकना है मेरे टेक्स्ट आंसर के ऊपर,
ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टेक्स्ट ए एन एस डब्ल्यू आर आंसर डॉट लगाया मेथड आगे। और कल भी हमने यही डिस्कस किया था कि किसी वेब कंपोनेंट के ऊपर वैल्यू सेट करने के लिए सेट का मेथड आता है, उस पर वैल्यू प्रिंट कराने के लिए सेट टेक्स्ट का मेथड हम यूज करेंगे, सेट टेक्स्ट। ठीक, सेट टेक्स्ट मेथड यूज किया और वैल्यू मैं उसको दे दूंगा फॉर एग्जाम्पल केस वन और प्लस हम फॉर एग्जाम्पल एक्स की वैल्यू प्रिंट करा दें एंड देन वी कैन यूज केस टू एंड द सेम थिंग txt ans wr answer dot set text। ठीक, दूसरी जो अच्छी चीज जावा की है NetBeans की है, इट गिव्स यू इंस्ट्रक्शन एज वेल एज अ कंप्लीट सिंटैक्स। इट गिव्स यू इंस्ट्रक्शन कि कौन सा मेथड आप इस्तेमाल कर सकते हो एज वेल एज उस मेथड का सिंटैक्स कि इस मेथड को एग्जीक्यूट करने के लिए आपको एक स्ट्रिंग आर्गुमेंट देना पड़ेगा। दूसरा, ये मेथड एग्जीक्यूट होने के बाद वॉइड रिटर्न करेगा, मींस कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा। देयर आर सम मेथड्स जो कुछ वैल्यू रिटर्न करेंगे, तो यहां पे आपको वो चीज नोट करनी है कि अगर मैं ये मेथड यूज कर रहा हूं उसके आर्गुमेंट्स क्या देने हैं मुझे और वो रिटर्न क्या करेगा। अगर कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा है तो वो वैल्यू मुझे रिसीव करनी पड़ेगी। इफ एनी मेथड इज रिटर्निंग अ वैल्यू वी नीड टू रिसीव दैट वैल्यू एज वेल, जैसे हमने ऊपर किया था। मैं इसके एग्जांपल और करा देता हूं। यहां पे मैंने सेट टेक्स्ट कर दिया, अगेन आई वुड राइट केस टू और प्लस एक्स एंड देन सिमिलरली लेट मी राइट कंट्रोल सी सॉरी मिस्टेक कंट्रोल सी कंट्रोल वी। ठीक, नाउ व्हाट हैपेंस, उसने एरर जनरेट कर दिया। आई नो थोड़े से फॉन्ट्स वीक है इसके, I hope you can read it. Agar yara, I still have not found how I can zoom into this thing. ठीक है, अब basically वही कोड लिखा हमने। यहाँ पर मैंने केस टू और केस टू दो दफा लिख दिया। उसने रेड लाइन इंडिकेट कर दी। This red line here indicates कि आपने दो केसेस दिए हैं, दोनों के अंदर सेम वैल्यू चेक करवा रहे हो। दो केस दिए हैं, दोनों के अंदर सेम वैल्यू दे रहे हो, इसीलिए गड़बड़ आ गई। तो MCQ में फॉर एग्जाम्पल मैं ये भी हरकत करके पूछ सकता हूं कि भाई दो केस दिए, दोनों में सेम वैल्यू थी, व्हाट वुड बी द आउटपुट। एरर, नो एरर, एरर ड्यू टू दिस, एरर ड्यू टू दैट, आउटपुट वन आएगा, आउटपुट टू आएगा। अगर दो केस हैं, दोनों की सेम वैल्यू है, एरर आएगा हमारे पास। तो व्हाट वी नीड टू डू इज वी कम हियर एंड वी गिव थ्री हियर। ठीक, उसके बाद मैं डिफॉल्ट नहीं लिखता। अगर हम डिफॉल्ट ना लिखें तो क्या होगा, कुछ भी प्रिंट नहीं करना चाहिए या कुछ प्रिंट करना चाहिए या एरर देना चाहिए कि देयर इज नो डिफॉल्ट, डिफॉल्ट मिसिंग का एरर। रिमेंबर लाइक इफ, जिस तरह से हम इफ लिखते हैं, जरूरी नहीं कि इफ के साथ एल्स आए, जरूरी नहीं है कि इफ के साथ एल्स आए, इफ अकेला भी लिखा जा सकता है। उसी तर्ज पे स्विच स्टेटमेंट को भी आप अकेले लिख सकते हो विदाउट अ डिफॉल्ट, केस को भी आप अलग लिख सकते हो विदाउट अ डिफॉल्ट। सो इफ आई डोंट राइट अ डिफॉल्ट हियर नो प्रॉब्लम, कोई एरर नहीं है क्योंकि ये अलाउड है, आप केस को बगैर डिफॉल्ट के लिख सकते हो। अगर आप लिखना चाहो तो बहुत अच्छी बात है, जावा ने कहेगा कोई मसला नहीं है, सानू ये भी कबूल है। ठीक, और यहां पर फिर व्हाट इज टेक्स्ट एरर आंसर डॉट सेट टेक्स्ट और हम दे देंगे यहां पे स्टेटमेंट डिफॉल्ट। ठीक, सो दिस बिकम्स माय कोड। तो ये वो चीज है जो हमें करनी है। अब यहां पे सबसे ज्यादा कंफ्यूजन था कि सर बटन के पीछे हमने क्या देना है, जो हमारा कोड है इफ एल्स का जो प्रोग्राम है मैन्युअल्स के अंदर लेआउट हैंडआउट के अंदर, वो हम कहां पे लिखें, वो आपने बटन के पीछे देना है। इनपुट जो लेना है वो इनपुट एक्चुअली आपने टेक्स्ट व्यू में से डेटा रीड कराना है। अगर आपको स्ट्रिंग में डेटा चाहिए डायरेक्ट स्ट्रिंग यूज करो, अगर आपको इंटीजर में डेटा चाहिए तो आप टेक्स्ट व्यू से डेटा रीड करके उसको इंटीजर में कास्ट कर दो, अगर आपको कैरेक्टर में डेटा रीड करना है तो आप टेक्स्ट व्यू से अगेन स्ट्रिंग में डेटा रीड होगा, बिकॉज एवरी टेक्स्ट व्यू बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग, कल उसके ऊपर हमने पूरी बात कर बैठे। सो वी रीड द स्ट्रिंग डेटा, कैरेक्टर में है तो मैं उसको फिर कन्वर्ट या उसमें से कैरेक्टर रीड करवा दूंगा। इसी तरह से स्ट्रिंग के ऊपर बहुत सारे और फंक्शंस हैं, वी विल बी वर्किंग विद दैट एज वी गो अलोंग।
सो फिलहाल मैंने ये चीज कर दी, मैंने ब्रेक अभी नहीं लगाया जस्ट टू टेस्ट माय थ्योरी कि मैं बगैर ब्रेक के लगा के करूं तो काम कैसे हो रहा है, ठीक है। तो मैंने बगैर ब्रेक के अभी हमने डिफॉल्ट में स्टेटमेंट्स लिखी, आउटपुट मैंने अपने टेक्स्ट फील्ड लेबल के अंदर प्रिंट कराया एंड आई गो बैक इनटू माय कोड। अब अगर इसको मैं इस टाइम कंपाइल करके एग्जीक्यूट करूं तो क्या होगा, ये मेरे पास आ गया हमारे पास GUI। If I compile and execute this code, if there is no error, then hopefully, और अगर कोई error आ गया तो नीचे output में हमें बता देगा कि भाईजान ये error है। अगर error नहीं आया तो build successful आ जाएगा और भाईजान खामोश हो जाएगा, ठीक। खामोश क्यों होगा, क्योंकि actual में सबसे पहली चीज public static void main execute होती है। तो जब मैं अपने public static void main वाली class में आऊंगा, यहां तो मैंने कुछ नहीं कराया हुआ। जावा ने हर हाल में पहली क्लास उठाएगा, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन एग्जीक्यूट करेगा। इफ देयर इज नथिंग गोइंग ऑन इनसाइड पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, तो वो क्या करेगा, वो कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक। तो यहां पे हमें सबसे पहले बताना होगा उसको कि व्हाट एग्जैक्टली वी आर ट्राइंग टू डू, ओके, व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू। तो मुझे इसको बताने के लिए हैंगमैन GUI Hangman GUI is equal to new Hangman GUI का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। ठीक, तो सबसे पहले in order to connect one class with another, in order to ensure कि मैं एक क्लास में से दूसरी क्लास के डेटा को एग्जीक्यूट करूं, क्योंकि हैंगमैन जो ये वाली क्लास है अलग क्लास है, हैंगमैन GUI अलग क्लास है, तो इस क्लास में से मुझे बताना है कि मुझे दूसरी क्लास को एग्जीक्यूट कराना है, उसकी वैल्यूज को प्रिंट कराना है, उसको प्रोसेस करना है, तो आई नीड टू कनेक्ट दीज टू थिंग्स टूगेदर। एंड इन जावा वी बेसिकली हैव ऑलरेडी डिस्कस न्यूमरस टाइम्स, वी क्रिएट अ क्लास, वी क्रिएट एन ऑब्जेक्ट ऑफ दैट क्लास टू कनेक्ट दीज टू थिंग्स टूगेदर। वी क्रिएट एन ऑब्जेक्ट of this Hangman GUI to tell this class कि भाईजान इस वाली class जो GUI है उसका object बना, तो object बना दिया। अब इस object को हमने process करना है using methods, तो मैं Hangman dot अब फिर इसके methods आ गए, इसमें बहुत सारे methods हैं, एक method है set visible करके, वो हमने इस्तेमाल कर। So this is the second step that you need to do in order to run your GUI। पहले step में हमने GUI बनाई थी, दूसरे स्टेप में मेन क्लास में वापस आए, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के अंदर गए, आपकी मेन जीयूआई का कोड बनाया, ऑब्जेक्ट बनाया, सॉरी जो ये जीयूआई की आपकी क्लास बनाई थी उसका ऑब्जेक्ट बनाया। इन ऑर्डर टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट यू राइट द क्लास नेम, यू गिव द वेरिएबल नेम, यू राइट न्यू एंड यू कॉल द कंस्ट्रक्टर विद द सेम नेम। तो क्लास का नेम दिया, वेरिएबल नेम दिया, न्यू कीवर्ड यूज किया और उसके कंस्ट्रक्टर को बुलाया जो बेसिकली उसी के ही नाम से होगा। दिस इज द सिंटैक्स इन जावा टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट। एवरी सिंगल ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड विद अ सिमिलर पैटर्न, क्लास नेम, वेरिएबल नेम, न्यू और कंस्ट्रक्टर कॉल। तो जितने भी लेबल, टेक्स्ट फील्ड, बटन हमने बनाए थे वो भी इसी तर्ज पर ही क्रिएट किए गए, सेम तरह से इसी तर्ज पे हमने उसको कॉल किया। फिर उसके मेथड को, ये जो वेरिएबल नेम यूज किया था हैंगमैन जी करके, उसका वेरिएबल नेम दिया इधर और हमने उसको विजिबल करा दिया। सेड विजिबल मींस नाउ मेक दिस कोड विजिबल, सो नाउ इफ आई गो इनटू दिस कोड एग्जीक्यूटेड आई विल गेट माय हैंगमैन GUI, ठीक। सो इफ आई गिव इट फॉर एग्जांपल 23, चेक किया तो मेरे पास कुछ भी नहीं हुआ, ठीक। लेट मी शो इट वन, ठीक, डिफॉल्ट एग्जीक्यूट नहीं हुआ, होना चाहिए था, वन पे गए तब भी कुछ नहीं हुआ, हमने बटन पे नहीं की क्या, चलो ठीक। सो बेसिकली बटन पे करनी चाहिए, हुआ नहीं, तो लेट्स जस्ट चेक एंड सी कि हमने कोडिंग की कहां पर है। आई क्लोज दिस एप्लीकेशन, गो बैक इनटू माय हैंगमैन GUI, मैंने चेक पे किया, राइट क्लिक किया, इवेंट्स में गया, माउस पे गया और माउस क्लिक पे किया, तो बटन पे राइट क्लिक किया, इवेंट्स में गए, माउस क्लिक पे दोबारा क्लिक किया, तो एक्चुअली ये कोड यहाँ पे आ गया, बटन चेक माउस, और हमने एक्चुअली टेक्स्ट फील्ड डेटा के ऊपर सारा कोडिंग कर दिया।
ठीक, नथिंग टू वरी। हजरत अंग्रेज ने एक और चीज बना ली कॉपी पेस्ट, तो यहां से कंट्रोल एक्स किया कॉपी, यहां कंट्रोल वी किया पेस्ट, दोबारा रन पे गए और दोबारा इसको एग्जीक्यूट कराया। होपफुली दिस टाइम इफ आई टाइप 23 क्लिक ऑन चेक आई विल गेट अ डिफॉल्ट वैल्यू, इफ आई टाइप 1 इफ आई चेक मेरे पास क्या एग्जीक्यूट हो रहा है, ना। इफ आई प्रेस 2 डिफॉल्ट, इफ आई प्रेस 3 अभी भी डिफॉल्ट। ठीक, अब यहां पे क्या हुआ, ठीक, अब हुआ ये जिसको हम समटाइम्स कहते हैं सिंपल लॉजिकल एरर इन योर कोड। पहला मैंने ब्रेक नहीं दिया, वो बात तो क्लियर है, ठीक, हमने ब्रेक नहीं दिया ताकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था मैं सारी स्टेटमेंट्स का आउटपुट चेक कर सकूं, ठीक, हमने ब्रेक जानबूझकर नहीं लिया ताकि अगर मैं 1 भी प्रेस करूं तो मैं सारी स्टेटमेंट्स का आउटपुट एक्चुअली देखना चाह रहा था, मैं 2 प्रेस करूं तब भी 2 के बाद की स्टेटमेंट्स आनी चाहिए, मैं 3 प्रेस करूं तो 3 के बाद की स्टेटमेंट्स आनी चाहिए। हो ये रहा है कि सिर्फ प्रिंट क्या आ रहा है, व्हाई, बिकॉज़ वन थिंग व्हेन वी क्रिएटेड अ जीयूआई कंपोनेंट, रिमेंबर मैंने टेक्स्ट फील्ड बनाई थी, टेक्स्ट एरिया नहीं बनाया, अ टेक्स्ट फील्ड के अंदर एक वक्त में एक ही लाइन आती है, टेक्स्ट फील्ड के अंदर एक वक्त में एक ही लाइन आती है, इसको हम कहते हैं लॉजिकल एरर, कि वैसे तो कोड सही है आउटपुट मुझे डिफॉल्ट ही आ रहा है हर हाल में, व्हाई, बिकॉज़ मैंने सेट टेक्स्ट किया हुआ है, उस लेबल के ऊपर टेक्स्ट सेट करो, क्योंकि तमाम लाइन एग्जीक्यूट हो रही है तो जो आखिरी लाइन एग्जीक्यूट हो रही है वो डिफॉल्ट आ रही होगी, तो हर हाल में सारा डिफॉल्ट आ रहा है। टू वेरीफाई दिस लेट्स गो इनटू दिस और सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट ऑन, भाई को भी हम प्रिंट करा लेते हैं, ओके, और मैंने कह दिया इसको केस 1, और फिर अगेन हजरत अंग्रेज की एक और काविश, कॉपी पेस्ट एंड कॉपी पेस्ट एंड कॉपी पेस्ट, यहां पे केस 2 केस 3 एंड लेट मी प्रिंट डिफॉल्ट हियर, देन गो बैक टू माय कोड। अब बिकॉज मेरा कोड अभी भी एग्जीक्यूट हो रहा है बेटा, बिकॉज माय कोड इज स्टिल बीइंग एग्जीक्यूट, इफेक्ट कम हियर सी दिस, यहां पे प्ले का बटन बंद डिसेबल्ड है, so I need to close this my software, this becomes reactive, I re-execute this code, hopefully if I come back aur usko thoda sa main upar karu, if I come here, if I type 1 click on check, theek chal gaya, maine click sahi nahi kiya tha, sabr to karo, so if I press 1 and click on the check properly you would find case 1 case 2 case 3 and default, halanki maine sirf 1 pe click likha, मैंने 1 लिखा, मैंने चेक पे क्लिक किया, यहां पे डिफॉल्ट आ रहा है बिकॉज़ द लास्ट वैल्यू जो प्रिंट हो रही है वो डिफॉल्ट है, टेक्स्ट फील्ड एक वक्त में एक ही वैल्यू दिखा रहा है तो डिफॉल्ट लिखा हुआ है, अगर मैं सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंटलन को जाके चेक करूं तो वो केस 1 केस 2 केस 3 केस 4 सारी वैल्यूज को प्रिंट कर रहा है, तो इसीलिए व्हेन वी कम इनटू माय स्विच स्टेटमेंट्स वी हैव टू इंश्योर दैट आई गो हियर आई प्रेस ब्रेक कॉलन आई कम हियर आई प्रेस ब्रेक कॉलन आई कम हियर आई प्रेस ब्रेक कॉलन और डिफॉल्ट के बाद, क्योंकि डिफॉल्ट लास्ट स्टेटमेंट है तो ब्रेक लिखने की जरूरत नहीं, सो नाउ इफ आई कम हियर आई प्रेस 1 और चेक को दोबारा सही से क्लिक किया तो केस 1 आ गया, ठीक, अगर यहां पे हमने केस 2 लिख के प्रेस किया तो भाई सही से हो जा केस 2 आ गया, ठीक, इसी तरह से केस 3 या अगर मैं फिर अनदर नंबर दूं तो मेरे पास डिफॉल्ट आ जाए, ठीक, दिस इज हाउ बेसिकली नीड टू डू। सो आगे के जो इफ एल्स के प्रोग्राम्स हैं आपको उस तरह से करने हैं, आप यहां पे टेक्स्ट फील्ड यूज करो या लेबल यूज कर सकते हो या टेक्स्ट एरिया यूज कर सकते हो, बात थोड़ी समझ में आई, ठीक, लेट्स कंप्लीट द हैंगमैन गेम, ठीक, अब ये स्टार्ट प्लेंटी ऑफ टाइम, नथिंग टू वरी, सो ये मेरे पास आ गया, लेट्स कंप्लीट द हैंगमैन गेम। अब हैंगमैन की लॉजिक ये होती है कि वी think of a number or think of some values and we tend to guess it 5 times, ठीक, if I remember it correctly, actually ये वो बचपन में खेलते थे, मुझे exact याद नहीं पड़ा, but the logic behind this shit goes as, if I go into notepad again,
think of a fruit, for example, okay, 5 GUI guesses, run GUIS guess, person buys, okay, और क्या होगा? बस, I guess ये चीज़ है, okay, और correct GUIS guess U1. So in order simple application, अभी obviously इसकी complexity हम बढ़ा सकते हैं. मैंने इसमें चार रोल रखे. हमने इसमें चार रोल रखे. पहला रोल, think of a fruit. You can have anything was अंदर. मेरे दिमाग में फिलहाल fruit आ गया. It can be any fruit. You have to guess it. I can have hints, colors, objects, जो भी आप देना चाहो, कुछ भी आप दे सकते हो. Game can be any game. मैंने कहा fruit guess करो. User has to type the name of a fruit. I need to evaluate using switching case के कौन-कौन से fruits हैं. अगर आपका fruit सही है, तो you win the game. Simple as that. If you don't guess, तो आपके पास 5 total guesses हैं. After 5 guess, you die. और hangman की logic ये होती है कि हम वो एक पुतला बनाते हैं और वो hangman के ऊपर draw होता जाता है, right? तो पहले guess में पहले body बनती है, फिर दूसरे guess में टांगे बनती हैं, तीसरे guess में बाजू बनते हैं, चौथा guess में गर्दन बनती है, पांचवे केस में रस्सी बनती है और आखिरी में फिर वो पूरा बंदा जो है टांटा फिश हो जाता है, राइट? सो ऑब्वियसली आई एम नॉट गोइंग इनटू द ग्राफिक्स एज येट. यू कैन हैव पिक्चर्स ऑलरेडी डिजाइन फॉर दैट. वो फोटोशॉप में जाके आप छोटी सी पिक्चर्स बना के वो लोड कर सकते हो. अगर टाइम दिया तो वो भी हम कर सकते हैं. फॉर नाउ व्हाट आई डू इज लेट्स क्रिएट दिस गेम वेरी क्विकली. सो इन दिस केस आई कम हियर, लेट्स रीडिजाइन दिस. इसको नीचे करा दिया, टेक्स्ट फील्ड पे गया, डबल क्लिक किया. Think of a fruit, fruit. Beta, please. Think of a fruit. And we give it a label. थोड़ा सा इसका font बना कर लेते हैं, so we can very easily read it. Click OK. Maybe let's change the color of this color and give it a some color. ये text field आ गया and we go into this thing. So user types the value here. If you need to insert an image, I think यहाँ पे कहीं हमारे पास एक image का option था. Editor pane. For now, what I do is I can create this thing and I can have a label. Okay, simple application, same as that. The logic why कि आपके user को जो है वो आपके जो user है उसको fruit guess करने. यहाँ पे code आ गया. अब आ जाते हैं backend के coding पे. So we go into events. Mouse click पे मैंने event दिया था. दोबारा उस पर click किया तो मैं mouse code के event पर आ गया. Okay, in this case मैंने user को कहा enter your data. तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा ans for answer. Because I'm going to process a string, because I'm going to compare a string, तो मुझे यहाँ पर ये चीज़ use करने की ज़रूरत नहीं है. ठीक? I can simply use that. So I can come here. In this case, अब obviously I don't think we can use switch in case here. As far as I understand, यहाँ switch in case actually use नहीं होगा. क्योंकि स्विच इन केस डायरेक्टली इक्वल टू कंपैरिजन करता है, वन ऑन वन कंपैरिजन. जब हम स्ट्रिंग यूज करते हैं तो स्ट्रिंग के अंदर आप इक्वल टू की कंपैरिजन डायरेक्टली नहीं कर सकते. व्हाई? बिकॉज़ स्ट्रिंग इज एन नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, एरे ऑफ कैरेक्टर्स. उसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स होते हैं, उसको आप डायरेक्टली इक्वल टू ऑपरेटर लगा के स्ट्रिंग को कंपेयर नहीं कर सकते. उसके लिए आपको मेथड यूज करना पड़ेगा. और क्योंकि स्विच इन केस ऑलवेज डू अ डायरेक्ट वन ऑन वन कंपैरिजन, तो यहां पे स्ट्रिंग हमारे पास वैलिड शायद नहीं होगी. ठीक है, मैं जो श्योर नहीं हूं, मेरे हिसाब से नहीं होगी. सो लेट्स जस्ट रिमूव दिस स्विच इन केस
and complete this program using if. If your answer dot equals, for example, apple, okay, or maine iska block laga diya. I've asked the user, user ne guess karna hai. Agar user ne apple kaha, to humne kya kara? For example, text answer answer dot set text. Congratulations. UN. ठीक अगर उसने सही किया तो बहुत अच्छी बात और यहां पे कोड आपका जो है खत्म हो गया लेट्स गो इन टू एल्स एल्स ओके एल्स में गए एल्स की बॉडी के अंदर गए अगर एल्स कर रहा है तो यहां पे यूजर की जो लाइफ है वो खत्म हो जाए ठीक है, so what we do is एक variable दे दिया मैंने, for example byte life का is equal to zero, okay नीचे आ गया मैंने यहाँ पे कह दिया life plus plus और फिर txt text ans wr dot set text sorry wrong ans wr answer ठीक उसके बाद life left plus okay This becomes a simple code. अब logic ये थी हमारे पास कि user बेटा 5 minutes बस और नहीं. Logic हमारे पास ये थी कि user ने से हमने value पूछनी है. User को हमने कहा कि enter और guess a number, guess a fruit. उसने apple लिखा. उसने apple लिखा. अगर apple true है, for example, तो you win की condition आ जाएगी. और उसके बाद यहां पे कोड हमारे पास ब्रेक हो जाएगा वी डोंट नीड टू प्रोसेस एनीथिंग फर्दर इफ कंडीशन इज नॉट ट्रू तो एल्स में जाएगा और इनफैक्ट एल्स को यहां से 5 से स्टार्ट किया और एल्स को माइनस माइनस कर दिया लाइफ को मैंने 5 से स्टार्ट किया क्योंकि आपके पास 5 लाइफ मौजूद है ठीक अगर आपने रॉन्ग गेस किया तो यहां पे लाइफ माइनस माइनस हो जाए एक लाइफ आपकी चली गई उसके बाद प्रिंट करें रॉन्ग आंसर और लाइफ प्रिंट कर दे कि आपकी लाइफ लेफ्ट अब माइनस माइनस कर चुका तो यहां पे लाइफ बचेंगी 4 जब आपके पास 4 गेसेस बचे ओके इसी तरह से एफ कंट्रोल सी मैं यहां पे वापस आ गया एफ एस द फ्रूट इज फॉर एग्जांपल ऑरेंज वो भी ठीक एल्स यहां पे और क्या आ गया बनाना की स्पेलिंग क्या थी ठीक प्लीज सो वी हैव गिवन इट 3 फ्रूट्स हमने फिलहाल 3 फ्रूट्स दिए बाद में कोड को सिर्फ कॉपी पेस्ट करके हमने एक्सटेंड करना है यहां पर हमने इसको कहा कि अगर आपके फ्रूट एप्पल है कंडीशन ट्रू है फैंटास्टिक अगर ऑरेंज है कंडीशन ट्रू है फैंटास्टिक अगर बनाना है कंडीशन ट्रू है फैंटास्टिक एल्स में हर सूरत में लाइफ को माइनस माइनस करो और आपके लाइफ को वो जो था प्रिंट करा कि आपके पास कितनी लाइफ बची फाइनली हमने आखिर में कंडीशन लगानी है कि इफ लाइफ इज इक्वल टू 0 जब लाइफ आपकी 0 हो जाए तो आपके पास टेक्स्ट आंसर में डॉट सेट टेक्स्ट
Oops. You lose. बेटा ठीक फाइनली जब आपकी वैल्यू क्योंकि गेम को हमें रीसेट भी करना है तो जब आपकी लाइफ जीरो हो जाए तो व्हाट यू डू इज आप लाइफ में गए यू लॉस कर दिया और लाइफ इज इक्वल टू रिटर्न कर दिया फाइव को ताकि आपकी जवाब फिर आप गेम को दोबारा रिस्टार्ट कर सकें। यह चीज मुझे तो हर गेम के अंदर यहां पर भी करनी पड़ेगी फॉर नाउ लेट्स जस्ट टच दिस Okay, if I come here, I write apple, check. Thank you. Hang on. Sir, wrong answer, क्यों? प्रोग्राम के लॉजिक समझ में आई थी करना क्या है बहुत अच्छी बात यस तो बड़े अच्छे ने कह गया प्रोग्राम में आया क्या है समझ में आया ठीक लेट मी एक्सप्लेन ठीक है पांच मिनट और लेट मी इसको पूरा ना बनने दो वो ये हमारा होमवर्क मिल जाएगा आप लोगों को मुझे कराने दो अच्छा बेटा ओके बेटा प्लीज बेटा बात समझ में नहीं आ रही क्या बेसिकली हो ही रहा है कि हमने हर कंडीशन को अलग अलग लिखा है इफ ये ट्रू हुआ फिर इफ ये ट्रू हुआ फिर इफ ये ट्रू हुआ यूजुअली वी नीड टू पुट इट इन अ नेस्टेड इफ एल्स स्ट्रक्चर पहला जो मिस्टेक है कि इफ एप्पल हो गया अगर वो फॉल्स होता है तो एल्स फिर इफ में जाए फिर एल्स इफ में जाए फिर एल्स इफ में जाए इन दिस केस हो रहा है बेटा In this case, हो रहा है इवन दो फर्स्ट कंडीशन ट्रू हो रही है उसके बाद सेकंड फिर चेक हो रही है उसके हिसाब से जवाब आ रहा है फिर थर्ड भी चेक हो रहा है उसके हिसाब से जवाब आ रहा है जब पहली कंडीशन ट्रू हो जाए अगर मैं फर्स्ट टाइम एप्पल लिखूं तो बाकी कंडीशन को चेक ना करें हमने उसको इफ एल्स को नेस्टेड इफ एल्स के अंदर रखना है पहला एल्स एप्पल तो ट्रू हो गया उसके बाद वो चेक करा ऑरेंज टू वो फॉल्स हुआ उसका एल्स एग्जीक्यूट हो गया माइनस माइनस हो गया फिर उसके बाद तीसरा एल्स फिर वो चेक एग्जीक्यूट हो गया बनाना आ रहा उसके अंदर वो भी फॉल्स हो गया उसको माइनस माइनस किया फिर आखिरी एक जो लाइफ वाला था उसको अलग चेक किया उसके अंदर अलग गया उस वजह से तीनों अलग अलग चेक हो रहे हैं इन दिस केस वी नीड टू यूज इट इन टर्म्स ऑफ नेस्टेड इफ एल्स स्ट्रक्चर और क्योंकि मैं इसको एप्पल कर रहा हूं आई कैन यूज और हियर एज वेल कि आंसर बट इक्वल फॉर एग्जाम्पल स्ट्रॉबेरी अगर आ गया ठीक है तब भी ये चीज करें इक्वल्स ओके अब
पहली चीज बिकॉज वी यूजिंग स्ट्रिंग, स्ट्रिंग को कंपेयर करने के लिए स्ट्रिंग वेरिएबल उठाया, डॉट इक्वल्स का मेथड यूज किया। डॉट इक्वल्स के मेथड के थ्रू जब आप इवेल्युएट करोगे तो इस मेथड के अंदर रखा है कि वो एक एक कैरेक्टर एरे को आपस में कंपेयर करके मैच करेगा कि सारे कैरेक्टर बराबर हैं कि नहीं है। तो इक्वल्स के अंदर स्ट्रिंग के अंदर हम डायरेक्ट इक्वल टू ऑपरेटर नहीं बल्कि इक्वल्स का एक मेथड यूज करते हैं जिसके तहत स्ट्रिंग्स को हम कंपेयर किया जाता है। तो वी कैन डू दिस थिंग एज वेल और वी कैन राइट दिस थिंग इन अ नेस्टेड इफ एल्स स्ट्रक्चर। अगर ऐसा नहीं है तो फिर हम इसको नेस्टेड इफ एल्स के स्ट्रक्चर के अंदर रख सकते हैं कि दिस इफ नाउ बिकम्स अ पार्ट ऑफ माय नेस्टेड इफ एल्स, ठीक है, तो वो जाके सही से काम करेगा। थोड़ा समझ में आई बात नहीं है? डू ट्राई दिस, दिस इज अगेन द टास्क। मुझे नेक्स्ट फ्राइडे मंडे को आई वॉन्ट टू सी अ हैंगमैन गेम, ओके, दिस बिकम्स अ टास्क। क्योंकि आप ज्यादा क्योंकि आप मेरी बात ज्यादा सुनना नहीं चाह रहे हो तो आई एम स्टॉपिंग हियर, ठीक। दिस बिकम्स योर व्हाट वी कॉल क्लास असाइनमेंट, 5 marks, ठीक। बेटा लिसन, अब तो 5 marks का हो गया, ठीक। इस तरह से जितना बातें करोगे वो टॉपिक्स आपको असाइनमेंट मिलते जाएंगे, मैंने नहीं कराने, फिर वो एग्जाम में तो आएंगे आएंगे। दोस्त ऑफ यू ऑन मंडे डू दिस टास्क, इस प्रोग्राम का स्नैपशॉट लेके प्रिंट कराइएगा, कोड प्रिंट करा के मुझे मंडे को लैब में ये सबमिट होगा, मैं उस पर साइन करके मैनुअल के साथ अटैच करके आप लेकर आइएगा, 5 marks उसके इंक्लूडिंग है, ठीक। सो दोस ऑफ यू आर डूइंग इट, क्रिएट अ हैंगमैन गेम, थिंक ऑफ अ फ्रूट और एनी अदर थिंग, ठीक, डजंट हैव टू बी फ्रूट, कैन बी एनीथिंग। हैंगमैन गेम के कुछ भी रूल्स बन सकते हैं, 5 guesses, रॉन्ग गैस पर्सन डाइस, करेक्ट गैस यू विन विथ इमेजेस ऑन लेवल। फाइनली the next thing you have to do is with images, with images, beta task to task karne do, with images, how do we display images on NetBeans? In order to do that, design mein gaye, label banaya, label pe icon aata hai, simple, label par icon aayega, yahan par icon hum load karayenge, जैसे जैसे मेरा आइकॉन चेंज होता जाएगा, रॉन्ग गैस होता जाएगा, आइकॉन चेंज होता जाएगा, किस तरह से होगा, हजरत गूगल पे जाओ, थोड़ी सी सर्चिंग करो, चीज आ जाएगी आपके पास, हाउ टू अप्लाई और हाउ टू गिव इमेज और आइकॉन ऑन अ लेबल एंड देन यू जस्ट चेंज द आइकॉन विथ एवरी रॉन्ग गैस। थोड़ा सा हजरत गूगल पे जाओ, उससे रब्ता करो, आपको सारी इंफॉर्मेशन दे देगा। दिस बिकम्स योर 5 marks टास्क that you have to do on Monday. Thank you very much.